सूर्योदय होने को ही था कि काले बादल आ गए। सूर्य के आगमन पूर्व की जो आभा प्रकृति पर बिखरी थी, वे घने मेघ खा गए। तब क्या चिंतित हो, तुम व्यर्थ ही व्यथित हो। मेघों का आना जाना, उनका अस्तित्व क्षणिक है। सूर्य चाहे ना दिखे, किंतु सदा अपनी संपूर्णता में चमकता है। अनादि से अनंत है, उसका अखंड अस्तित्व पहचानो।